वेलकम फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल ट्रिप प्लस पर। और हम आपके लिए लेके आए हैं एक बहुत ही ज़रूरी इन्फॉर्मेशन है रेलवे ग्रुप टी रिज़ल्ट्स के बारे में। तो रेलवे ग्रुप टी का रिज़ल्ट कब आएगा, बहुत सारे स्टूडेंट्स की डिमांड आज चल रही है, तो इसकी पूरी जानकारी इस वीडियो में दी जाएगी। गूगल पर इसका ऑफिशियल नोटिस है, ऑफिशियल न्यूज़ है, वो जारी हो चुकी है और तो उस न्यूज़ के बारे में हम इस वीडियो में आपसे डिस्कस करेंगे। तो बने रहिए हमारे साथ वीडियो के अंत तक, वीडियो को पूरी देखिए। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो ठीक है फ्रेंड्स, चलते हैं उस न्यूज़ की तरफ। तो चलिए फ्रेंड्स, ये लीजिए फ्रेंड्स, ये है वो न्यूज़ जो मैंने आपसे डिस्कस की थी कि रेलवे ग्रुप डी के बारे में। गूगल की ये न्यूज़ है, देख सकते हैं आप, स्क्रीनशॉट लिया गया है। तो देखिए, आरआरबी ग्रुप डी रिजल्ट 2019 अगले सप्ताह घोषित होने की संभावना, ऐसे करें चेक। तो आरआरबी ग्रुप डी का जो रिजल्ट है 2019 का, 2018 में जो पेपर हुआ था उसका रिजल्ट 2019 का, तो वो अगले सप्ताह घोषित होने की संभावना है। फ्रेंड्स, प्रूफ के साथ है, प्रूफ देख सकते हैं आप, 25 जनवरी 2019 7:58 की ये इन्फॉर्मेशन है। तो ये भी आप यहाँ से वेरीफाई कर सकते हैं। अगले सप्ताह जारी होने की पूरी संभावना है। ठीक है फ्रेंड्स, अब देख लीजिए, रेलवे रिक्वायरमेंट बोर्ड आरआरबी द्वारा अगले सप्ताह तक ग्रुप डी रिजल्ट जारी करने की संभावना है। परिणाम घोषित होने के बाद उम्मीदवार आरआरबी की आधिकारिक वेबसाइट पर अपने परिणामों को जांच कर सकेंगे। तो वो अपने परिणामों को कैसे जांच कर सकते हैं उसके बारे में हम थोड़ी सी डिस्कस कर लेते हैं इसमें। सबसे पहले देख लेते हैं आरआरबी ग्रुप डी की वैकेंसी कैसे आई थी और क्या प्रोसेस थी। रेलवे ग्रुप डी पदों के लिए भर्ती 17 सितंबर 2018 से 14 दिसंबर 2018 तक आयोजित की गई थी। इस भर्ती परीक्षा के माध्यम से कुल 6209 फ्रेंड्स 62,000 होंगे, यहाँ पे इनकी गलती से ये लिखा गया है। रिक्त पर नियुक्तियों की जानी है। 11 जनवरी 2019 को इस परीक्षा के लिए उत्तर कुंजी जारी की गई थी। 11 जनवरी को इसकी आंसर की जारी कर दी गई थी और 19 जनवरी 2019 तक आपत्ति दर्ज कराने की तिथि थी। ओके फ्रेंड्स, आगे देखिए। अब अपना जो रिजल्ट है वो कैसे डाउनलोड करना है वो भी देख लीजिए। तो उम्मीदवार भारतीय रेलवे की संबंधित क्षेत्र की आधिकारिक वेबसाइट पर जाएं। ठीक है फ्रेंड्स, आरआरबी ग्रुप डी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएं। उसके बाद आरआरबी ग्रुप डी रिजल्ट 2019 पर क्लिक करें। और उसके बाद आपको रोल नंबर, रजिस्ट्रेशन नंबर, पासवर्ड आदि दर्ज करना है, जो वहाँ पे आपसे मांग लिया जाएगा। और उसके बाद सबमिट पर क्लिक करना है। सबमिट क्लिक करने पर परिणाम स्क्रीन पर प्रदर्शित हो जाएगा। उम्मीदवार भविष्य के लिए इसका प्रिंट आउट डाउनलोड करके रख सकते हैं। तो ठीक है फ्रेंड्स, समझ में आ गया। पहले आप आरआरबी ग्रुप डी की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएंगे। उसके बाद जो आरआरबी ग्रुप डी रिजल्ट 2019 है उस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद जो भी आपसे इन्फॉर्मेशन मांगी जाएगी उसमें भर के सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपका परिणाम आ जाएगा। तो उसका प्रिंट आउट आप लेके आपके फ्यूचर के लिए रख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन। कैसी लगी आप हमें लाइक और कमेंट के जरिए ज़रूर बताएं और बने रहें हमारे साथ हमारे चैनल स्टडी स्किल सक्सेस पे। ऐसे ही और नई वीडियो पाने के लिए आप बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको ज़रूरी नोटिफिकेशन समय समय पर मिलते रहें। तो थैंक यू सो मच फ्रेंड, थैंक यू फॉर वॉचिंग। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, एक और नए ज़रूरी इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।